एक वक्त आएगा तुम दुनिया के पीछे ऐसे पढ़ोगे ऐसे पढ़ोगे अल्लाह को भी भूलोगे अल्लाह की किताब को भी भूलोगे ईमान को भी भूलोगे ईमानी याद को भी भूलोगे अमानत को भी भूलोगे को भी भूलोगे सदाकत को भी भूलोगे फिर तुम कमजोर हो जाओगे फिर तुम कुफार के लिए, तर नवाला हो जाओगे और कुफार मुत्तहिद होकर एक दूसरे को तुम पर पिल पड़ने के लिए और तुम्हें मलिया मेट करने के लिए एक दूसरे को दावत देंगे और कहेंगे आओ आओ आज मुसलमानों का खात्मा करते हैं आज इनको मिटाते हैं सफ़े हस्ती से इनको मिटाते हैं इनके वजूद को खत्म करते हैं इनके बीज को मार देते हैं एक साथी ने पूछा या रसूल अल्लाह अमिन क़िल्लत नहनु यौमाइद इन ये काफिरों में इतनी जुर्रत कहां से आएगी क्या हम थोड़े से होंगे इस वजह से कम होंगे इस वजह से गिनो चुने होंगे इस वजह से कुफार हम पर टूट पड़ेंगे आपने फरमाया ला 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 नहीं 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 वला किन नकुम कसीर वलाकिन किन अंतुम कसीरून तुम बहुत होगे आज के मुकाबले में बहुत ज्यादा होगे अरबों में चले जाओगे मगर मगर वला किन नकुम गुसाउन का गुसाए सैल तुम्हारी हैसियत सैलाब के ऊपर आने वाले खसो खाशा की तरह होगी तुम बेवज़न होगे, तुम बेहसीत होगे। ताकत वजन ईमान से आती है पैसे से नहीं आती ताकत और वजन ताकत और वजन ईमान से पैदा होता है अल्लाह से ताल्लुक से पैदा होता है वाला किन्ना कुम गुस्सा उन का गुस्सा इस सैल सैलाब के ऊपर छाए हुए झाक की तरह तुम होगे, तुम्हारी हैसियत खास की तरह होगी झाक की तरह होगी भले मिन और अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से तुम्हारे रोब और खौफ को निकाल लेंगे इसलिए वो जरी हो जाएंगे फी फिर वहन जब तुम कुरान से आंखें बंद करोगे दीन से दूर हटोगे मस्जिदों से रिश्ता जो तोडोगे मस्जिदों से रिश्ता तोड़ोगे तो फिर तुम्हारे दिलों में वाहन आएगा वाहन आएगा साहब के लिए ये लफ्ज एक नया लफ्ज था साहब ने पूछा मल या रसूल अल्लाह के रसूल वाहन क्या चीज है आपने फरमाया वाहन क्या है दुनिया की पूजा दुनिया की मोहब्बत तुम पागलों की तरह दुनिया के पीछे दौड़ोगे जब दुनिया के पीछे दौड़ोगे तो खुद, खुद मौत की नफरत भी आ जाएगी मौत की नफरत पैदा हो जाएगी शहादत की कोई तमन्ना किसी के दिल में नहीं होगी सवाल करना अल्लाह से दुआ करना शहादत का वो तो बहुत दूर की बात तमन्ना है शहादा वो भी दिलों से रुखसत हो जाएगी मौत की नफरत दिल में होगी दुनिया की मोहब्बत दिल में होगी जब ये दो चीजें दिल में पैदा हो जाएं तो फिर इंसान में कोई वजन बाकी नहीं रहता वो खस और की तरह बन जाता है इस वक्त मुसलमान खास तौर पर गजा के मुसलमान महसूर हैं और सख्त इब्तिला से गुजर चुके हैं हर मुसलमान पर फर्ज है अपने गम भूले उनके गम को अपनाए उनके लिए दस्ते सवाल दराज करें अब तक जो जिनकी नमाजें कजा हो रही थी मेरे भाइयों मैं अपने समेत सबसे कह रहा हूं तहज्जुद पढ़ना अपने ऊपर फर्ज कर लें रात की तारीकी में अल्लाह दुआएं सुनते हैं कुछ नहीं कर सकते दुआ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते दुआ कर डरे उस वक्त से कि ये हमारे ऊपर जुल्म हो तो अपने भाइयों के लिए अपनी बहनों के लिए हज़ा के मुसलमानों के लिए सरजमीन शाम के लिए अल्लाह से रातों को उठ उठ कर मांगें अपने अपने गमों को सिफर कर दें ये गम अपने अंदर पैदा करें इन गम की बरकत से हर गम दूर हो